अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कादरी स्मार्ट फार्मिंग। देखें हमारे प्यारे भाई आए हैं। अभी हम इनसे नाम पूछते हैं इनका और क्या लेने आए हैं, ये अभी आपको खुद ही बताएंगे ये। जी अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई। वालेकुम सलाम। कहाँ से आए हैं आप? हम रावलपिंडी से आए हैं। क्या नाम है आपका? मेरा नाम अब्बास है। अच्छा, तो कैसा लग रहा है आपको आके यहाँ पर? यहाँ पे आके बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा, तो क्या किस वक्त आए हैं यहाँ पे आप? क्या हमारी बातचीत हुई, ज़रा लोग जानना चाहते हैं। एक बात ये हुई है कि हम रात को यहाँ ट्रेन में बैठे हैं 12:30 बजे, सुबह आपके पास 5 बजे पहुँचे हैं। हम्म। तो अब हम आपके पास आए हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। आप बहुत खुश हैं आप। भाई को कुछ बोलना नहीं आ रहा, भाई तो कैमरे में भी नहीं आ रहे थे। और ये हमारे साथ कोई दूसरी तीसरी डील कर रहे हैं। ऐसा ही है। ठीक है। और हम बहुत खुश हैं, मुतमिन हूँ मैं भाई पे। जैसे ही भाई को बोला था वैसे ही भाई ने चीज़ दे दी है। मैं भाई की गारंटी उठाता हूँ।